Hello guys, welcome back to my channel. I hope every single person is doing great. As you all know, today is Wednesday and the date is 24 of this month. So today again, I'm creating a session for you guys. As per the embassy guideline, today is the peak time. Today is Wednesday और जैसा देखा जाए तो इसमें जो peak time है 11 से आपका 2 बजे तक का है, जितना उन लोगों ने mention किया था. 11 से 14 mention किया था, उसका मतलब 2 बजे होता है. और अभी आप चेक करो, मैं भी चेक कर रहा हूँ, स्टार्ट हो गया है. जैसे अगर पीक टाइम अगर देखा जाए तो चेक फॉर ऑल द अपॉइंटमेंट्स. If you're looking for the appointment and study categorization as well, especially for the person who are watching this video from South Jurisdiction, so there might be a possibility they can release the slots today as well. Agar dekho, agar open hote to sahi, otherwise, phir dekhte hain kya hota. Otherwise, today I'm also logged in and I'm eagerly waiting for this thing that agar slots open hote to phir, I think that is well and good for every single individual who are waiting from a very long period of time. And apart from that, there is one more thing about the process. अभी एजेंट वगैरह भी लॉगिन होंगे, थोड़ा प्रॉब्लम भी हो सकता है साइट में. अभी सर्च थोड़ा है इसमें और दोबारा आपके सामने एक बार लॉगिन करके दिखा रहा हूँ. एंड द पीपल हु आर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रॉम अदर कंट्रीज लाइक नेपाल, और जो भी आपकी नेपाल हो गया, बांग्लादेश एंड श्रीलंका, अगर आप देखो तो इसमें आपका लॉगिन हो पा रहा है तो लॉगिन कर लो अदर पीक टाइम. अदरवाइज अगर लॉगिन नहीं हो पा रहा है, OTP का इशू है, देन मार्क एन ईमेल टू द एम्बेसी और VFS से फॉलोअप करते रहो. अदरवाइज प्रॉब्लम आपका स्टिल रहेगा इसमें. अपना जो टिकट आपका रेज होता है उसको क्लोज मत कराओ, उसको ही बार बार ओपन कराते रहो, तो देर माइट बी पॉसिबिलिटी वो लोग आपका स्लॉट्स रिलीज अपना फिर आप लॉगिन कर पाओगे, ऐसा हो सकता है. अदरवाइज ये प्रॉब्लम परसिस्ट करते रहेगा, क्योंकि जैसा मैं आपको बताता हूँ, VFS के अंदर नथिंग वर्क्स स्ट्रीमलाइंड. अगर देखा जाए, अगर कुछ प्रॉब्लम आ रहा तो बहुत लॉन्ग टर्म तक वो खींचे रहता है. अगर यहाँ देखा जाए तो स्लॉट्स अभी होल्ड पर है बहुत लंबे टाइम से, 2 हफ्ते हो गए अप्रॉक्सीमेटली कह सकता हूँ मैं, 1 महीना अप्रॉक्सीमेटली आप कह सकते हो. 23 से 1 महीना अप्रॉक्सीमेटली हो गया जब से VFS के पास ये प्रोसेस गया है, स्लॉट्स ओपन नहीं हुए हैं तब से. और देखो अब क्या होता है, लास्ट वीक कोई कह रहा था स्लॉट्स ओपन है, अभी भी आप चेक करके देखो, ओपन हो सकते हैं और इसके बाद देखते हैं क्या होता है. आई डू वन थिंग, आई लॉग इन राइट इन फ्रंट ऑफ यू एंड विल लेट यू नो द स्टेटस ऑफ डिफरेंट कैटेगराइजेशन राइट नाउ विदाउट वेस्टिंग द टाइम. सो राइट नाउ द साइट इज वर्किंग फाइन विदाउट एनी प्रॉब्लम. अभी देखा जाए तो लॉगिन तो हो रहा है, इसमें कोई इशू भी नहीं आ रहा. अगर आप भी लॉगिन कर पा रहे तो सही है. Otherwise, if you are from India, I don't think people will face issue if they are from India. In India, the site is working fine. If I'll talk about other countries, so they are facing the problem due to the extension thing. जिनका extension होता है, उसके वजह से problem आ रहा. Otherwise, I'll do one thing. I'll put the details right now and will show you the information regarding the slots. So I put on all the details. Right now, I'm on the next page where we can see the status regarding the appointment categorization. So I'll click on national visa or from here we can check the information regarding the employment slots. Right now the slots are not available, we have to wait for a while, but as per them this is a peak time. Or if I'll talk about the national dependent, slots are available in South Jurisdiction and the slots are available in 3 different VFS centers, Ahmedabad, Hyderabad and then Mumbai. Apart from that, if I'll talk about national others, so right now the slots are not available as of now. If I'll talk about national PhD, so right now it is showing the slots for South Jurisdiction only. The slots are available in all the centers, almost all the centers, Ahmedabad, Bangalore, Chennai, Hyderabad, Mumbai. If I'll talk about the last and important category, that is national study. And right now the slots are not available in any of the categorization, any of the VFS centers. So we can do one thing, we can wait for a while. Or अभी देखो मैं भी लॉगिन हूँ और अभी 2 बजे तक देखते हैं कैसे नजर रहता है. अभी आने वाले 1 आधे घंटे तक मैं लॉगिन हूँ, इफ आई गेट टाइम सो आई लेट यू नो. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट डू वन थिंग, अगर आप लॉगिन करके अभी चेक करो 11 से 2 बजे तक का, अगर आपका लॉगिन हो रहा है और स्लॉट्स आप चेक करते हैं, मैंशन द इन्फॉर्मेशन राइट देयर ऑन द कॉमेंट सेक्शन, क्योंकि there are lot of candidates who are waiting for this thing. अगर आपको दिखता है इसमें slots वगैरह open होते हैं, then post the information on comment section. Apart from that, आज peak time है, जैसे आपको बताया मैंने, 2 बजे तक सभी लोग login कर लो. और अगर जैसे slots open होते हैं तो उस time पर थोड़ा problem आएगा, but be sure अपना जो भी login कर रहे हो तो cache memory वगैरह delete करके login करो. और 2-3 device आप use करो, एक में ID block हो जाती है तो use the other one. और जैसे इसमें ज़्यादा स्लॉट्स वगैरह ओपन होते हैं तो सर्च बढ़ेगा, सर्च बढ़ने से क्या प्रॉब्लम आता है आपको बताता हूँ मैं. आप लोग लॉगिन नहीं कर पाओगे, ट्रैफिक ज़्यादा होता है एंड साइट डू नॉट वर्क फाइन, साइट डजेंट वर्क फाइन. तो इसमें प्रॉब्लम ऐसा होता है कि जो वेबसाइट में
क्रैश होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं या फिर लॉगिन इशू का प्रॉब्लम आएगा दोबारा। बहुत सारे लोग लॉगिन होंगे तो ओटीपी भी नहीं आ सकता है, तो ये सारी चीज़ों को आप देखते हुए अपना लॉगिन वगैरह करो एंड आई एम ऑल्सो लॉगिन टिल 2 PM और फिर देखो क्या होता है आगे, और जो भी अपडेट आएगा आई विल लेट यू नो अबाउट दैट। अपार्ट फ्रॉम दैट ड्यूरिंग नाइट टाइम विल डू वन Q&A सेशन एंड वी आर गोना टॉक अबाउट द क्वेरीज दैट आर बीइंग आस्क्ड बाय अ लॉट ऑफ कैंडिडेट। और इसके अलावा जो अगर आप स्पॉन्सर वाले में बहुत लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा है, अगर इफ़ यू आर गोइंग देयर ऑन स्टडी वीज़ा एज वेल एज ऑन वर्क वीज़ा, द मेन थिंग इज सो देयर फ्यू कैंडिडेट हु हैव नॉट मेंटेन द बैंक बैलेंस फ्रॉम लास्ट 3 months, सो नाउ दे आर ओनली लेफ्ट विथ वन ऑप्शन, दैट इज इफ़ यू हैव नॉट मेंटेन द बैंक स्टेटमेंट देन द अदर ऑप्शन इज बैंक सर्टिफिकेट, बट देर आर हाई चांसेज ऑफ गेटिंग द रिजेक्शन ऑन इफ यू अपलाइंग इफ यू आर शोइंग देम द बैंक बैलेंस सर्टिफिकेट, तो उसमें चांसेज होते हैं कि आपका रिजेक्शन आ जाए, और नहीं भी आ सकता बट प्रोबेबिलिटी 80% चांसेज है कि आपका उसमें प्रॉब्लम हो सकता है। सो नाउ देर आर लॉट ऑफ कैंडिडेट, उन लोगों ने लास्ट 3 months से स्टेटमेंट मेंटेन नहीं कराया, और जो प्रॉब्लम उनका अभी आ रहा है कि जो नेक्स्ट मंथ है किसी को अपॉइंटमेंट किसी ने पेड फॉर्म में ले लिया, किसी को अभी अप्लाई कर रहा है नेक्स्ट मंथ तक जिसको मिलने वाला है, तो उसका प्रॉब्लम यह है कि उसके पास अब इनफ टाइम नहीं है कि लास्ट 3 months का वो बैलेंस स्टेटमेंट अपना मेंटेन कर पाए। सो दैट्स व्हाई आई जस्ट वांट टू क्रिएट अ न्यू सेशन फॉर यू गाइस वेयर आई विल मेंशन ईच एंड एवरीथिंग रिगार्डिंग दिस थिंग। अगर आप अभी पोलैंड का आपने जैसे ही वर्क परमिट अप्लाई कर लिया तो ट्राई मेंटेनिंग द बैलेंस स्टेटमेंट, बैंक बैलेंस स्टेटमेंट वही वर्थ है, और अगर इफ यू अप्लाइंग फॉर स्टूडेंट वीजा देन दैट सिनेरियो इज एंटायरली डिफरेंट, और उसमें भी कैटेगराइजेशन है तो उसके लिए एक सेशन बना के आपको बता दूंगा। अपार्ट फ्रॉम दैट राइट नाउ द अदर थिंग दैट इज हैपनिंग दैट इज इन रिगार्ड विद द प्रोसेस, वर्क परमिट का लोगों को प्रॉब्लम हो रहा, तो दो तरीके से आपको जैसे मैंने बताया था वर्क परमिट, आप जैसे मेरे पे क्वेरीज वगैरह आई थी जिसमें कैंडिडेट ने मेरे को बता रखा है कि राइट नाउ देयर एम्प्लॉयर और देयर एजेंट हैज शेयर्ड द ई वर्क परमिट, दैट मीन्स दे रिसीव द वर्क परमिट थ्रू ईमेल और रेस्ट द अदर डॉक्यूमेंट, द अदर डॉक्यूमेंट इंक्लूड LOI एंड अपार्ट फ्रॉम दैट गारंटी लेटर, कंपनी लेटर एंड अकोमोडेशन लेटर, सो दीज आर द डॉक्यूमेंट, दे हैव रिसीव द डॉक्यूमेंट वाया ईमेल। अब प्रॉब्लम ये आ रहा है कि कैंडिडेट थोड़ा कन्फ्यूज है कि उसमें जेन्युइनिटी में वर्क परमिट जो आ रहा है जेन्युइन है या नहीं है, तो बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं उसके बारे में भी बात करनी है और आपको बताऊंगा मैं। दो तरीके से आपका वर्क परमिट फाइल होता है, द फर्स्ट इज थ्रू ट्रेडिशनल मैथड जिसमें आपका जो एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉयर आपका बाई पोस्ट आपकी फाइल वॉइवोडशिप ऑफिस में सबमिट करता है, और उसमें जो वर्क परमिट आता है उसमें ईगल की स्टैंप लगे रहती है जो ट्रेडिशनल मेथड से आता था, और अब जो नया मेथड आ गया उसमें स्टैंप नहीं भी लगे रहती है, और दैट इज़ थ्रू इलेक्ट्रॉनिक मीडियम जिसमें एक इनका एक पोर्टल है। उस पोर्टल में ये लोग क्या करते हैं, अगर कोई एम्प्लॉयर को अपना कैंडिडेट रिक्वायर्ड है और इफ़ दे आर हायरिंग द कैंडिडेट फ्रॉम द इंटरनेशनल मार्केट, दे डू वन थिंग, दे सबमिट द डॉक्यूमेंट इन अ पर्टिकुलर पोर्टल, तो फिर उसके थ्रू उनका डॉक्यूमेंटेशन वॉइवोडशिप में फाइल होता है, और जो उनके पास वर्क परमिट वगैरह आता है दैट इज़ थ्रू इलेक्ट्रॉनिक मीडियम ओनली, उनके पास भी ईमेल वगैरह आता है, तो फिर ऐसे प्रोसेस वर्क करता है, दैट इज़ नोन एज ई वर्क परमिट। ई वर्क परमिट मीन्स इलेक्ट्रॉनिक वर्क परमिट। तो फिर इसमें भी अभी बहुत सारे स्कैम हो रहे हैं, अगर आपको कोई ई वर्क परमिट प्रोवाइड करता है तो फॉर्मेट होता है, देयर आर सो मेनी थिंग्स, ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू कैन आइडेंटिफाई द वर्क परमिट, और अगर आपको लगता है कि आपके साथ कुछ भी थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा तो कोऑर्डिनेट विद द एम्बेसी, और अदरवाइज एक जो प्रॉपर फॉर्मेट है आप वर्क परमिट का उसको चेक कर लो, और उसके बाद ही अपना जो पेमेंट वगैरह करना है तो उसको पहले क्रॉस चेक कर लो, देन जो भी आपको आगे रीज़न लेना है, आप अपॉइंटमेंट का फिर जो भी आगे फर्दर रीज़न होते हैं तो आप ले सकते हैं। अदरवाइज अगर आपका वर्क परमिट फेक होगा और उसके बाद प्रॉब्लम ये आएगा कि आपका आप अपना डॉक्यूमेंटेशन वगैरह पूरा कर लोगे, डॉक्यूमेंट अपने कलेक्ट करते हैं एंड देन सबमिशन के लिए आप वहाँ पे जाते हैं, तो फिर आपको डबल लॉस हो जाएगा, क्योंकि राइट नाउ यू ऑल्सो नो द सिनेरियो दैट पीपल आर नॉट गेटिंग द अपॉइंटमेंट, दे आर रिलीजिंग वेरी लिमिटेड नंबर ऑफ स्लॉट्स, अपार्ट फ्रॉम दैट द ऑप्शन इज थ्रू पेड अपॉइंटमेंट एंड पीपल आर गेटिंग द अपॉइंटमेंट थ्रू एजेंट, और उसमें भी स्कैम हो रहा है। अगर फिर आपको अपॉइंटमेंट मिलता है तो प्रोसेस आपका 2.5-3 लाख रुपए तक का पहुंच जाता है, और फिर अगर फेक निकला तो दैट इज यू आर गोना एंड अप लूजिंग योर टाइम एंड प्रेशियस टाइम एंड मनी। तो ये सारे पैरामीटर्स हैं, तो इसके बारे में एक सेशन बना के मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह शेयर कर दूंगा। एंड राइट नाउ टुडे इज़ द पीक टाइम, और आज के बाद अपकमिंग टाइम में बहुत सारा टाइम है, तो फिर तभी मैं सारे सेशन बनाऊंगा प्रोसेस के रिगार्डिंग, और अपार्ट फ्रॉम दैट आई मेक अ डिफरेंट सेशन ऑन स्टडी कैटेगराइजेशन एज वेल। स्टूडेंट वीज़ा में जो कैंडिडेट हैं उनको भी थोड़ा प्रॉब्लम है, सो आई एम गोना एड्रेस दैट क्वेरीज, ऑल द क्वेरीज एज वेल। और इसके अलावा आप लोग चेक करें, चेक द साइट टिल 2 PM, और मैं भी लॉगिन हूँ एंड देन
कुछ अपडेट आता है आई विल कीप यू पोस्टेड. राइट नाउ आई विल डू वन थिंग, आई विल चेक द स्लॉट्स वंस अगेन, एक बार दोबारा चेक करके देख लेते हैं कुछ अपडेट आया नहीं आया. डिपेंडेंट सेम ही है जो पहले शो कर रहा था. अपार्ट फ्रॉम दैट नेशनल एम्प्लॉयमेंट अभी ओपन नहीं हुआ भाई, 5 मिनट का टाइम हो गया. तो 5-5 मिनट के गैप में आप चेक करते रहो, अगर लॉग इन होगा तो फिर प्रॉब्लम नहीं आएगा, अदरवाइज अगर आप बार बार चेक करते हैं तो साइट ब्लॉक हो जाती है. थोड़ा 15 सेकंड का आप थोड़ा गैप दो, उसके बाद आप सारा चेक करो, अदरवाइज प्रॉब्लम ये होगा कि फिर आप लॉग इन नहीं कर पाओगे इसमें. राइट नाउ मैं थोड़ा जल्दी चेक कर रहा हूँ और इसके कारण ऐसा भी हो सकता है कि लोग वेबसाइट अपना पूरा ब्लॉक कर दें. ब्लॉक होती है तो फिर दूसरी वेबसाइट आप दूसरा ईमेल आईडी पासवर्ड से आप लॉग इन करो और दूसरे डिवाइस में आप लॉग इन कर सकते हैं. और मल्टीपल टाइम आप 3 टाइम से ज़्यादा अगर आप रेगुलर टाइम इंटरवल में लॉग इन करोगे तो फिर ओटीपी नहीं आएगा. मेक श्योर ऑफ दिस थिंग. अगर आप एक कैटेगरी से दूसरी कैटेगरी में अपना अपॉइंटमेंट चेक करें तो 15-20 सेकंड का थोड़ा गैप लो एंड देन चेक द स्लॉट्स. सो दैट्स ऑल फॉर नाउ. आई विल डू वन थिंग, बाय इवनिंग आई विल कम लाइव और आई विल डू वन थिंग, आई विल क्रिएट अ क्यूएनए सेशन फॉर यू गाइस ऑन द बेसिस ऑफ क्वेरीज आस्क्ड बाय द कैंडिडेट. थैंक यू गाइस, हैव अ नाइस डे.